99% लोगों को नहीं पता होगा कि दुनिया में एक ऐसा भी जानवर है जो 1 या 2 दिन नहीं, लगातार 3 सालों तक सोता है। जी हाँ, उस जीव का नाम है घोंघा। दरअसल घोंघे को जिंदा रहने के लिए नमी की बहुत ज़रूरत होती है। जब मौसम बहुत ज़्यादा सूखा या गर्म हो जाता है तो खुद को सूखने से बचाने के लिए अपनी सेल के अंदर चले जाते हैं और एक तरह की गहरी नींद में सो जाते हैं। इस दौरान ये ना तो कुछ खाते हैं और ना ही कुछ पीते हैं। इसे हाइब्रोब्रेस कहते हैं। क्या आप भी इतनी ही लंबी नींद लेना चाहते हैं? कमेंट में बताइए और ऐसे ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।